हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप। तो मैं आ चुका हूँ एक नए वीडियो लेकर। मेरे चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलो, तो आज हम बात करने वाले हैं टेक्नो फोन साउंड सिस्टम के बारे में। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। बहुत सारे दोस्तों हमें बता रहे हैं टेक्नो फोन में साउंड सिस्टम को लेकर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। तो सारे प्रॉब्लम से लेकर आज हम बात करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए, ताकि जब भी आपके टेक्नो फोन में ऐसा कोई प्रॉब्लम हो तो हमारा वीडियो देख सको। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि टेक्नो फोन में साउंड का आखिर प्रॉब्लम क्या है। तो बहुत सारे फ़ोन में ऐसा होता है कि नोटिफिकेशन आने पर उसका साउंड सेटिंग ऑन नहीं रहता है। तो ऐसे में क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले ऊपर में दिखा देते हैं कि ऊपर में एक ऑप्शन दिख रहा होगा, डू नॉट डिस्टर्ब। तो देख सकते हैं आप। तो इसको आपको देखना है कि आपके फ़ोन में कहीं ऑन तो नहीं है। ये ऑन होने के बाद आपके फ़ोन में जो भी नोटिफिकेशन आती है वो यहाँ स्क्रीन पे नहीं दिखती है। तो इसको सबसे पहले ऑफ कर देते हैं। और दूसरा आपको देखना है कि आपके फ़ोन में अगर गेम मोड ऐसा ऑप्शन भी ऑन रहता है तो आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन नहीं आएगा, और आता भी है तो साउंड नहीं आता है। तो ये सब ऑफ रखना है। तो इनके बाद बाद चलते हैं सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद आते हैं साउंड सेटिंग में। साउंड सेटिंग में पूरा दिखाते हैं आपको क्या क्या प्रॉब्लम होता है। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं साउंड सेटिंग में आ गया हूँ। तो सबसे पहले ऊपर में आपको मीडिया वॉल्यूम का ऑप्शन दिख रहा होगा। तो इसको आपको सबसे ज़्यादा करके रखना है, क्योंकि आपका ऑन होना चाहिए। उसके बाद दूसरे नंबर पे आपको अलार्म आप सेट करते हैं। तो सुबह में आपके मोबाइल में जब भी बजता है तो ये रिंगटोन आपका फेवरेट होता है। तो वो रिंगटोन बजता तो है, लेकिन उसका साउंड सुनाई नहीं देता। तो इसको आपको बढ़ा के रखना है, कम नहीं रखना है। तो इसके बाद रिंग वॉल्यूम को भी बढ़ा के रखना है। और नोटिफिकेशन साउंड का आवाज़ ऐसे रखते हैं तो कभी भी साउंड का आवाज़ नहीं सुनेगा। तो उसको आपको बढ़ा देना है, ताकि जब भी कोई व्हाट्सअप वगैरह नोटिफिकेशन आए तो आपको सुनाई दे। तो इनके बाद नीचे स्क्रीन इनकमिंग रिंगटोन को आपको ऑन करके रखना है। जब भी ये ऑन रहता है तो आपको फ़ोन में इनकमिंग कॉल आती है तो बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे आपको सुनाई देता है। तो नीचे आपको पहले से ही बता दिया है कि इसे ऑफ रखना है। इसके बाद नीचे फ़ोन रिंगटोन दिया हुआ है, तो इसमें जाकर आप अपने मोबाइल में जो भी रिंगटोन हो वो लगा सकते हैं। उसके बाद नीचे आना है, डायल पेड ट्यून्स। इसका बहुत ज़्यादा काम है। इस पर अगर बात करूँगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो इसको आपको ऑन रखना है। और स्क्रीन लॉकिंग साउंड, इसको अगर आप ऑन रखते हैं, जब भी आप अपने मोबाइल की स्क्रीन लॉक करते हैं तो टक टक आवाज़ आएगा, जिसके आपको पता चले कि आपका फ़ोन लॉक खुल गया है। उसके बाद नीचे टच साउंड, तो इसको ऑन रखने से नीचे 3 बटन दिख रहे हैं, उस पर जब क्लिक करते हैं तो वाइब्रेशन होता है। तो आपका फ़ोन किसी और आदमी यूज करता है तो आपको पता चल जाएगा। तो उसके बाद नीचे आपको टच वाइब्रेशन का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो उसको आपको ऑफ ही रखना है, क्योंकि जब भी आप इसको ऑन करते हैं तो फ़ोन की स्क्रीन पे कहाँ पर भी टच करते हैं तो फ़ोन वाइब्रेट होने लगता है। तो इसे ऑफ ही रखते हैं। तो इसके बाद मेन प्रॉब्लम आता है साउंड इनहेंसमेंट। तो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि इसमें क्या, इसको अगर ऑन रखते हैं तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ऑफ रखते हैं तो भी कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ता है। तो आप कहते हैं कि नोटिफिकेशन आने पर साउंड नहीं होता है। तो आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन वॉल्यूम बढ़ा के रखना है, जिससे नोटिफिकेशन आने पर आवाज़ सुनाई देगा। तो दोस्तों, हमारा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा, एंड चैनल को नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद, जय भारत।